किस्म की बीमारी से बचाने के लिए काफ़ी है इंशाल्लाह। ये आप तकरीबन 2.5 से 3 लीटर पानी के अंदर ये डालेंगे नॉर्मल चूज़ों के लिए। और अगर आपके चूज़े बीमार हैं तो फिर आप 5 से 7 दिन भी इस्तेमाल करवा सकते हैं। इसके अलावा लहसुन, प्याज, अदरक, सब्ज़ मिर्च, इन चीज़ों को आप इस्तेमाल करवा सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि आपको पता है कि आजकल शदीद बारिश और हब्स का मौसम चल रहा है, तो जिन भाइयों ने मुर्गियां रखी हुई हैं या चूज़े वगैरह या कबूतर तोते हुए रखे हुए हैं, तो उनको अंदाज़ा होगा कि 2 महीने कितने मुश्किल होते हैं इसमें, क्योंकि इस मौसम में बीमारी का चांस 100% तक होता है। तो उसी हवाले से आज वीडियो बना रहा हूँ। इसमें आज एक मेडिसिन के बारे में आपको बताऊँगा, कुछ एहतियात बताऊँगा। अगर आप वो करेंगे तो इंशाल्लाह एक तो बीमारी नहीं आएगी और इंशाल्लाह आपके चूज़े भी सही रहेंगे। बगैर टाइम जाएगी आपको मेडिसिन के बारे में पहले बता देता हूँ, फिर उसके बाद एहतियात के बारे में बात करेंगे। ये मेडिसिन है हर किस्म की बीमारी के लिए, ये काफ़ी है। इसका वैसे आप अगर तरीक़ाकार पढ़ना चाहें तो मुकम्मल लिखा हुआ ऊपर अज्जा इसके पढ़ना चाहें, कौन कौन से इसमें डले हुए हैं, तो वो भी सारे इसके ऊपर लिखे हुए हैं। लेकिन मैं आपको सरसरी तौर पर वैसे बता देता हूँ कि कौन कौन सी बीमारी के लिए ये फ़ायदे हैं इसके। तो अगर इसके पहले बात कर लें कि फ़ायदे कौन कौन से हैं, कौन कौन सी बीमारियों से बचाएगा, तो इसमें लिखा है CRD, कोरेज़ा, इकोलाई, कोलरा, टाइफाइड, साल्मोनेला या किसी किस्म की भी कोई जरासीमी बीमारियां जो होती हैं, जो मौसम की तब्दीली की वजह से आती हैं, जिनका हमें पता नहीं चलता ख़ास तौर पे, और बढ़ती बढ़ती वो बड़ी बीमारी में तब्दील हो जाती हैं। तो हर किस्म की बीमारी से बचाने के लिए काफ़ी है इंशाल्लाह। और इस्तेमाल अगर इसका बात करें तो गाय, भैंस, बकरी या मुर्गियाँ, तोते, कबूतर, हर चीज़ में आप इसको इस्तेमाल करवा सकते हैं। इसका तरीका इस्तेमाल आपको बता देता हूँ मैं। 1 लीटर आप पानी लेंगे और 1 ml आपने इस्तेमाल करना है इस मेडिसिन का। ये है बीमार चूज़ों के लिए, और इसको आप इस्तेमाल करवाएंगे 5 से 7 दिन तक। और अगर आपके चूज़े नॉर्मल हैं तो आप 1 ml इस मेडिसिन का लें और 2 लीटर पानी लेंगे और उसको 3 दिन तक इस्तेमाल करवा दें। इंशाल्लाह जो भी जरासीमी बीमारियां बन रही होती हैं अंदर, वो ख़त्म हो जाएंगी और चूज़े फिर आपके इंशाल्लाह सही हो जाएंगे। कीमत की अगर बात करें तो 155 रुपये ऊपर लिखे हुए हैं, लेकिन 150 रुपये में आपको मिल जाएगी। और ये आपको मिलेगी किसी भी वेटरनरी स्टोर से, नॉर्मल मेडिकल स्टोर से आपको नहीं मिलेगी। इसके अलावा अगर एहतियात की बात करें तो आपने, क्योंकि आजकल के मौसम में एहतियात यही करनी होती है कि नमी काफ़ी ज़्यादा होती है, तो नमी को कंट्रोल करना और बारिश से महफूज रखें, नमी से महफूज रखें। आजकल की सबसे जो बड़ी वजह होती है इनकी बीमारी की, वो नमी है, क्योंकि नमी कम होने का नाम नहीं ले रही। पूरी हवा में भी नमी शामिल होती है, ज़मीन वैसे ही नहीं सूख रही। तो नमी की वजह से अगर नॉर्मली हालात में भी देखा जाए तो पिंजरों में अगर नमी होगी तो वो चूज़ों के लिए या मुर्गियों के लिए बीमारी का बायस बनती है। तो उसी चीज़ से महफूज रहने के लिए कोशिश करें कि जहाँ पे पिंजरे सूखे हुए हों। अभी मैं ख़ुद आपको अपना बताऊं तो मैंने पिंजरे 3-4 बाहर रखे हुए हैं और 3-4 पिंजरे मेरे अंदर पड़े हुए हैं, जहाँ पे मैं इनको शिफ्ट कर देता हूँ। रात को अंदर ले जाता हूँ और सुबह मैं इनको बाहर ले आता हूँ। और सुबह वाले पिंजरे शाम तक नॉर्मल हो जाते हैं, सूख जाते हैं, साफ़ रहते हैं। और शाम वाले पिंजरे होते हैं सुबह तक सूख जाते हैं या नॉर्मल ना खुश्क हो जाते हैं। तो इस तरह गुजारा हो जाता है। 2 महीने काफ़ी मुश्किल होते हैं। या पिंजरों की आप जो जगह तब्दील करते रहें बार बार, जहाँ पे खुश्क जगह हो ज़्यादा से ज़्यादा वहाँ पे रखें चूज़ों को या मुर्गियों को, क्योंकि आजकल नमी तो इतनी ज़्यादा है कि आप बस बच तो नहीं सकते, लेकिन कोशिश करें कि जहाँ पे खुश्क जगह हो वहाँ पे इनको रखें। पोल्ट्री के अंदर जो नमी है ये बीमारी का दूसरा नाम है। अगर नमी होगी आपके पिंजरों के अंदर, शेड के अंदर, तो फिर आप 100% बीमारी का चांस होता है, आप फिर बीमारी से बचा नहीं सकते इनको। इसके अलावा लहसुन, प्याज, अदरक, सब्ज़ मिर्च, इन चीज़ों को आप इस्तेमाल करवा सकते हैं। इसमें मैंने वीडियो भी बना रखी है, वो भी जाके आप देखें। उसके अलावा पानी के अंदर आप अच्छा कोई भी मल्टीविटामिन हो वो इस्तेमाल करवाएं, और साथ में ORS ले लें मेडिकल स्टोर से, और या ग्लूकोज़। ये दोनों चीज़ें अगर इस्तेमाल करवाना चाहें दोनों भी बेहतर हैं, लेकिन अगर कोई एक चीज़ भी अगर इस्तेमाल करवा देंगे, 1-2 दिन इस्तेमाल करवाएं, फिर 1-2 दिन बेशक छोड़ दें, क्योंकि गर्मी काफ़ी ज़्यादा है। प्यास भी इनको लगती है चूज़ों को, और इन चीज़ों की कमी की वजह से फिर बीमार पड़ जाते हैं। ख़ास तौर पे छोटे चूज़े जो हैं उनमें ख़ास तौर पे ORS और ग्लूकोज़ का इस्तेमाल करवाएं। इससे इंशाल्लाह काफ़ी बेहतरी आएगी और चूज़े आपके बीमार नहीं होंगे। इसको बनाने का तरीका यह है कि कोई भी साफ़ बर्तन लें, उसमें तकरीबन मैंने 3 लीटर या 2.5-3 लीटर पानी लिया है,
और चूज़े मेरे एक दो वैसे बीमार लग रहे हैं, लेकिन ज़्यादातर ठीक है। तो उनके लिए अगर तो आपके पास रेंज है तो आप नाप लें, जो मिकदार आपको बताई है वो आप इस्तेमाल करें, वरना एक ढक्कन भर के थोड़ा कम रखना है आपने। ये आप तकरीबन 2.5 से 3 लीटर पानी के अंदर ये डालेंगे नॉर्मल चूज़ों के लिए। और अच्छी तरह से मिक्स करके इसको फिर चूज़ों को पिला दें। ये इंशाल्लाह काफ़ी है इनके लिए। ये 3 दिन नॉर्मल चूज़ों के लिए, और अगर आपके चूज़े बीमार हैं तो फिर आप 5 से 7 दिन भी इस्तेमाल करवा सकते हैं। इंशाल्लाह जो भी बीमारी लगी हुई है या जो बीमारी का आने का ख़तरा है वो सब इंशाल्लाह ठीक हो जाएंगे।